भैया एक बात पूछनी थी आपसे। हाँ भाई। भैया मैं जब उठता हूँ या बैठता हूँ ना तो मेरे घुटनों में से कट कट की आवाज़ आती है, तो भैया ये कोई दिक्कत तो नहीं है इससे? भाई देखो, अगर सिर्फ आवाज़ आती है आपके जॉइंट्स में से, हम्म। ठीक है, कई बार क्या होता है, जो आपके जॉइंट्स होते हैं उनके बीच में वैक्यूम क्रिएट हो जाता है, एक बबल क्रिएट हो जाता है एयर का, ठीक है। तो जब आप जैसे हाथों को भी स्ट्रेच करोगे ऐसे, तो इनमें से भी आवाज़ आती है। तो आप जैसे अपने जॉइंट्स को स्ट्रेच करते हो तो वो जो बबल्स होते हैं वो फूटते हैं उस टाइम पे। तो जैसे ही वो फूटते हैं एकदम से आवाज़ आती है टक की या कट की, तो वो जो क्रैकिंग पॉपिंग की आवाज़ आती है वो इस वैक्यूम के बबल के टूटने की आवाज़ है, ठीक है ना। लेकिन अगर आपको जॉइंट्स में आवाज़ के साथ साथ दर्द भी फील हो रहा है, तब एक प्रॉब्लम वाली बात है, तब आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए।